खर्राटे के प्राकृतिक घरेलू उपचार के लिए एक गिलास हल्के गर्म पानी में 1 चम्मच शहद मिलाएं। इसे रोजाना रात को सोने से पहले पीना चाहिए। इससे कुछ ही दिनों में खर्राटों का रोग ठीक हो जाता है। खर्राटों के दूसरे प्राकृतिक घरेलू उपचार के लिए 1 गिलास गर्म दूध में 1 बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर मिला लें। इसे रोजाना रात को सोने से पहले पीना चाहिए। इससे गले और जबड़े की मांसपेशियां स्वस्थ होकर खर्राटों का रोग बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। खर्राटों के तीसरे घरेलू उपचार के लिए 1 कप उबलता हुआ पानी लें। इसमें 10 पुदीने की पत्तियां डालकर ठंडा होने के लिए छोड़ दें। जब यह पानी पीने लायक रह जाए तब इसे छानकर या बिना छाने ही पीना चाहिए। इससे कुछ ही दिनों में खर्राटों का रोग ठीक हो जाता है। और ऐसे टिप्स पाते रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।